उज्जैन मंडल अभिभाषक संघ के चुनाव की हुई घोषणा। 7 अप्रैल को चुनाव होंगे। इस परिणाम की घोषणा भी कर दी जाएगी। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव भी बार एसोसिएशन के सम्मानित सदस्य हैं। उज्जैन मंडल अभिभाषक संघ चुनाव के मुख्य चुनाव अधिकारी सीनियर एडवोकेट अजय गिरिया ने आज दोपहर 2 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस लेकर बातचीत करते हुए बताया कि इस बार निर्वाचन प्रक्रिया 10 मार्च से शुरू होगी। नामांकन जमा करने की अंतिम तिथि 22 मार्च रहेगी। वहीं 26 मार्च तक उम्मीदवार नाम वापस ले सकेंगे। बारे में लगभग 3000 अभिभाषक है, लेकिन 1600 अभिभाषक बार के सदस्य हैं। इसके अलावा अंतिम सूची का प्रकाशन 27 मार्च को होगा। वहीं मतदान 7 अप्रैल को होगा। इसी दिन चुनाव परिणामों की घोषणा कर दी जाएगी। बता दें कि मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव भी उज्जैन मंडल अभिभाषक संघ के सम्मानित सदस्य हैं। उस निर्वाचन कार्यक्रम में 10/3/2025 को मतदाता सूची का प्रारंभिक प्रकाशन रखा गया है। उसके उपरांत 13/3/2025 को उस पर आपत्ति का अंतिम दिनांक रखा गया है। 17/3/25 को आपत्तियों का निराकरण करके 18/3/2025 को अंतिम मतदाता सूची का प्रकाशन हमारे द्वारा किया जाएगा और अभ्यर्थियों के नाम निर्देशन प्राप्ति 20/3/2025 से 22/3/2025 के बीच में नाम निर्देशन पत्र प्राप्त किए जाएंगे। नाम निर्देशन पत्रों की जांच 24/3/2025 को की जाएगी और अंतिम मतलब जो भी निर्वाचन के लिए भाग लेने वाले अभ्यर्थी हैं उनकी पदाभिलाषियों की अंतिम सूची का प्रकाशन 26/3/2025 को किया जाएगा। अंतिम सूची का प्रकाशन 27/3/2025 को किया जाएगा और उसके बाद 7/4/2025 को निर्वाचन मतदान की प्रक्रिया संपन्न होगी। पूरा प्रयास रहेगा कि उसी दिन सभी पदों के लिए हम लोग परिणाम भी घोषित कर दें। अगर संभव हुआ तो उसी दिन, नहीं तो कार्यकारिणी को जो परिणाम होगा वो अगले दिन घोषित किया जाएगा। लगभग संख्या तो 3000 है, लेकिन उसमें जो गाइडलाइंस है वो ये है कि जो स्टेट बार में जिनके नाम एनरोलमेंट है, जो वेरिफिकेशन रूल्स आए थे मीन्स बार काउंसिल ऑफ इंडिया प्रैक्टिस एंड वेरिफिकेशन रूल्स, उसकी लाइट में जिन जिन लोगों का, जिन जिन अभिभाषक साथियों का वेरिफिकेशन वहाँ पर है, उन लोगों के नाम ही वोटर लिस्ट में आते हैं। तो उन लोगों के नाम की वोटर लिस्ट वहाँ से मंगाई है। साथ ही एक शर्त यह है कि हमारी बार की मेंबरशिप और हमारी बार का जो मेंबरशिप शुल्क है वो भी उन लोगों ने भरा गया होना चाहिए। तो उन दोनों को मैच करके तो लगभग 1600 लोगों की संख्या लगभग आती रही है और अप्रॉक्सीमेटली यही संख्या इस बार आएगी। हमारे अपने आत्मसात नहीं कर रहे हैं, इसलिए जो लोग सीनियर टाइप के हैं, जिन लोगों को वाकई प्रैक्टिस 10-15 साल की हो गई है, तो इस बार में जो निश्चित रूप से वकीलों का जिन्होंने साथ दिया है, वकीलों की सेवा की है हर टाइप से, वही चुनाव में अध्यक्ष पद और सचिव पद और बाकी पद पे चुनाव लड़ेंगे। जहाँ तक मतदान करने का विषय है, तो स्टेट बार ने जो सूची हमें अवेलेबल कराएगी, जहाँ स्टेट बार के जो सदस्य हैं वही वोट कर पाएंगे। साथ ही जो इस बार के परंपरागत वोटर हैं, जिन लोगों का यहाँ रजिस्ट्रेशन है, वो वोट कर पाएंगे। अभी एक और मुद्दा जाएगा कि शायद कल या परसों जल्द आ जाएगा जो नए बच्चों का है, तो शायद वो 19 के पहले अगर वो बच्चों के नाम आ जाते हैं तो वो भी उनको भी जोड़ा जाएगा।